मिलिए जंगल के माइकल जैक्सन से। ये जनाब फीमेल को इम्प्रेस करने के लिए ऐसा काला जादू करते हैं कि देखने वाली बस देखती ही रह जाती है। इसका नाम है बुगेलकॉप सुपर बर्ड ऑफ पैराडाइज। जब इसे किसी को इम्प्रेस करना होता है तो ये अपने काले पंख फैलाकर एक स्माइली फेस बना लेता है। और जनाब सिर्फ फेस नहीं बनाते बल्कि फीमेल के मूड के हिसाब से अपनी बीट और डांस की स्पीड भी बदलते रहते हैं। अगर जनाब आज मैडम को रिझाने में सफल हुए तब बात आगे बढ़ सकती है। वैसे आप इसके डांस से इम्प्रेस हुए या नहीं, कमेंट में जरूर बताएं।